देखिए, स्नोरिंग का जो रीज़न है, जो कॉज है, वो बाहर से दिख जाता है। किसी किसी की जो ठुड्डी होती है, ये ठुड्डी बहुत छोटी होती है, उसके कारण से जो हवा का मूवमेंट है उसमें बहुत ज़्यादा ऑब्स्ट्रक्शन आता है। तो ये बाहर से ही दिख जाता है कि ठुड्डी छोटी है, इसीलिए इसको स्नोरिंग हो रही है। या इसका ऊपर का जबड़ा एकदम ही छोटा है, बहुत पीछे है सामने के नीचे के जबड़े के हिसाब से, तो हमें पता चल जाता है कि स्नोरिंग का वो कारण है।